जय शनिदेव दोस्तों। आज था भाई शनिवार का दिन। हम निकल गए सुबह सुबह जिम, और जिम में हमने मारे भाई आज लेग और बाइसेप्स, और लेग बाइसेप्स मारने के बाद हम निकल गए जिम से। और यहाँ पे सागर अपना आईफोन चमका रहा था। उसके बाद भाई घर आके हमने किया नाश्ता, और हमने प्रोटीन वगैरह सब ले लिया था। नाश्ता करते हुए हमने देखा नेटफ्लिक्स, फिर भाई कुछ स्नैक्स लेके और एसी चला के हम बैठ गए, क्योंकि आज भाई शनिवार है और छुट्टी रहती है, कोई काम नहीं रहता, तो हम गेम खेलने बैठे। और भाई शाम होते होते हम भाई रेडी हो गए। हम जा रहे थे गाइस नई कार देखने। तो कार का जो है ब्लॉग डालूंगा मैं नेक्स्ट वीडियो में, आप लोग सब्सक्राइब कर लो। जय हिंद दोस्तों।